gentlemen, please welcome His Excellency, the Honorable Prime Minister of India, Sri Narendra Modi. Oh, they moved it, I guess. Ladies and gentlemen, let's hear it for the members of Congress and governors who have joined us here today. On behalf of the most diverse and welcoming city in the United States, Mayor Sylvester Turner presents the key to the city of Houston, the energy capital of the world, to Prime Minister Modi in recognition of the exceptional relationship between the people of India and the people of Houston.
Ladies and gentlemen, now a few words from the House Majority Leader, the Democratic Congressman from Maryland, Mr. Steny Hoyer. Hello, Houston. Hello, America. I am so pleased to be in Houston today with all of you and with the Prime Minister. And with all of you, I will be keeping my thoughts with all those affected by the terrible flooding that has occurred here in Houston. We pray for them. We think of them. I pray for their safety and thank all those who have reached out in kindness and in courage on their behalf. Like all of you, I'm honored to join in welcoming Prime Minister Modi to the United States. To the United States, of which, of course, we in Maryland think Houston is a part. Mr. Prime Minister, I bring greetings from the Congress and from our Speaker, Nancy Pelosi. I am glad to be here with many old friends and many thousands of new ones. We have come here for the same purpose, to celebrate the growing partnership between India and America, two democracies committed to the same vision of the future. That vision, as all of us know, is based on the common hopes and the shared dreams of our people. Both nations shaped by the legacy of British colonialism. Both nations deeply cognizant of the price of freedom. We hold the same truths to be self-evident, that all are created equal, endowed by their Creator with the same right to strive for a better life. A vision yet to be realized in either of our two great nations completely. Our constitutions begin with the same three words: we, the people. The father of Indian independence, Mahatma Gandhi, जिनकी 150वीं सालगिरह इस अक्टूबर 2 तारीख को मनाई जाएगी, वो बोलते थे कि लोकतंत्र एक ऐसी चीज है जो कमजोर लोगों को उतनी ही अवसर देता है जितने कि शक्तिशालियों को देता है, और ये महात्मा गांधी जी के ही शब्द हैं. और यही मेरे दोस्तों, जो कि हमारी आइडियल होती है अमेरिका की लोकतंत्र की और भारत की लोकतंत्र की, ये सब इसी के मायने रखता है. और समान अवसर मिलने चाहिए सपने देखने के, मेहनत करने की के लिए, ताकि उनके सपने साकार हो सकें. मुझे बहुत ही गर्व महसूस हो रहा है और पूरी आशा है कि आप सबको भी गर्व हो रहा कि अमेरिका और भारत की संबंध, जिसमें कि डेमोक्रेट और रिपब्लिकन दोनों ही कार्य करते आए हैं ताकि दोनों देश के संबंध गहन हो जाएं और हमारे जो साझे संविधान सिद्धांत हैं उनके प्रति हम कर सके. प्रेसिडेंट क्लिंटन ने एक नया राह शुरू करी थी भारत और अमेरिका के बीच के संबंध के. प्रेसिडेंट बुश कहां से हैं? प्रेसिडेंट बुश
उन्होंने और मजबूती दी हम दोनों देशों के बीच के संबंधों को, और प्रेसिडेंट ओबामा ने उनको और गहन बनाया, और इसके अलावा राष्ट्रपति ट्रंप ने इसी प्रयास को आज के दिन भी आगे बढ़ाते चले जा रहे हैं। 25 साल हो गए हैं जब से कांग्रेशनल कांग्रेस ऑन इंडिया और इंडियन अमेरिकन्स की स्थापना हुए हो गए हैं। अमेरिका और भारत ने सहयोग किया है हर तरीके से जिससे कि आप कल्पना कर सकते हैं, जैसे कि क्लीन एनर्जी हो गई, काउंटर टेररिज्म, सुरक्षा, अंतरिक्ष के एक्सप्लोरेशन, इन सभी क्षेत्रों में हम साथ काम कर रहे हैं जिससे कि किसी ने भी 10 साल पहले इस बात की कल्पना भी नहीं की होगी। 2008 में हमने परमाणु समझौता को पारित किया हमारे संसद में, और भारत को एक प्रमुख रक्षा भागीदार के रूप में दर्जा दिया है। देवियों और सज्जनों, मुझे बहुत गर्व है कांग्रेस की जो भूमिका है इन संबंधों को और मजबूत करने के लिए, और जो भारतीय अमेरिकी जो कांग्रेशनल प्रतिनिधि है, आपका परिचय अभी कुछ उनमें से कुछ के साथ किया गया, राजा जी, कमिला जयपुर, अमी बारा और रोखाना, और मुझे बहुत गर्व है जो अन्य कांग्रेस के सदस्यों का यहाँ परिचय किया गया। मैं बहुत खुशी की बात है कि वे सब यहाँ हैं। तो हमारे जो जन संपर्क है ये हमें और अधिक करीब लाते हैं। भारतीय अमेरिकी जो है वे बहुत ही असाधारण योगदान कर रहे हैं अमेरिका में। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आप सब और लाखों अन्य अमेरिकी भारतीय आप ही कारण हैं कि अमेरिका और भारत के बीच संबंध और अधिक मजबूत होते जा रहे हैं। आप ही कारण हैं इस बात का कि बहुत सारे अमेरिकी लोग जो हैं वे भारत की ओर देखते हैं और एक साझेदार के रूप में भारत को देखते हैं, और यही नहीं एक भरोसेमंद दोस्त के रूप में भी देखते हैं। इस देश में भारतीय अमेरिकी लोगों ने बहुत ही मजबूत समुदाय स्थापित किए हैं जिन्होंने अपने पड़ोसियों को का स्वागत किया है। उन्होंने कई योगदान किए हैं, कई पेशेवर हैं, डॉक्टर्स हैं, लॉयर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, और हर हमारी अर्थव्यवस्था के हर क्षेत्र में प्रधानमंत्री जी वे बहुत योगदान कर रहे हैं, बहुत अंतर कर रहे हैं अमेरिका में, और वे हमारे सेना में और हमारे सरकार में भी काम कर रहे हैं। हर क्षेत्र में भारतीय अमेरिकी लोगों ने नवाचार को बढ़ावा दिया है और प्रेरणा भी उन्होंने दी है सभी को। उन्होंने अपने अमेरिकियों जो बाकी उनके अमेरिकी साथी हैं उन्होंने उनकी समझ बढ़ाई है भारत के बारे में, भारत के इतिहास के बारे में, भारत के लोकतंत्र की जीवंतता के बारे में। देवियों और सज्जनों, मैंने खुद इसका अनुभव किया है। मेरे काउंटी में जो हम सेंट मैरीज काउंटी को कहते हैं, इस काउंटी को काफ़ी समृद्ध किया गया है एक बढ़ते भारतीय समुदाय की वजह से। हमारे जो मेरी जो पड़ोसी हैं डॉक्टर विनोद शाह जो यहाँ आए हैं मेरे साथ, जो प्रधानमंत्री के साथ यहाँ हैं, ये मेरे बहुत ही करीब दोस्त हैं, भरोसेमंद दोस्त हैं। इनका बहुत आदर किया जाता है और हमारे समुदाय में उनका बहुत आदर है। मैं उनके परिवार का हिस्सा हूँ, वे मेरे परिवार के हिस्से हैं। मैंने भारत का दौरा किया है मेरे दोस्त विनी शाह के साथ। बहुत ही यह एक अद्वितीय देश है और असाधारण लोग हैं वहाँ के, और इनके माध्यम से मैंने कई अन्य अमेरिकी लोगों से मेरी मुलाकात हुई। मुझे गुजरात के बारे में पता चला, भारत के बारे में पता चला, उनके लोगों के बारे में, उनके इतिहास के बारे में, और जो चुनौतियां हैं भारतीय अमेरिकी समुदाय का यहाँ संयुक्त राज्य अमेरिका में, उनकी चुनौतियाँ, उनकी जो सफलताएँ हैं, और आप सब हम सब की ओर से मैं जो
हजारों यहाँ भारतीय अमेरिकी हैं जिन्होंने बहुत योगदान किया है अमेरिका में, आपको धन्यवाद देता हूँ। आपने हमारे दो महान देशों के बीच संबंधों को प्रगाढ़ करने के लिए बहुत योगदान दिया है और आप अमेरिका को भी एक और अधिक मजबूत राष्ट्र बनाने में आपका योगदान है। देवियों और सज्जनों, हम माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वागत टेक्सास में कर रहे हैं। हम आधुनिक भारत से प्रेरित हैं जिनका वो नेतृत्व करते हैं और हम भारत की चुनौतियों के बारे में अवगत हैं और भारत अंतरिक्ष की बे प्रगति कर रहा है और गरीबी का उन्मूलन भी कर रहा है और शिक्षा तक पहुंच प्रदान कर रहा है, स्वास्थ्य के क्षेत्र में बहुत काम कर रहे हैं और ऊर्जा प्रौद्योगिकी को का भी इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि और अधिक स्वस्थ और वातावरण के लिए अनुकूल भारत हो। और अमेरिका के अपने परंपराओं पर बहुत गर्व है। भारत में भी हम महात्मा गांधी की शिक्षा से और नेहरू जी की शिक्षा से प्रेरित हैं। मानवाधिकार का आदर है, बहुलवाद का आदर है और अमेरिका और भारत हमें एक साथ मिलकर काम करना है ताकि हमारे जो सारे वादे हैं उनको पूरा करें हमारे नागरिकों के प्रति। और स्वतंत्रता से पहले नेहरू ने गांधी के मिशन की प्रशंसा की, हर आंसू को आप मिटाइए उनके लोगों के आँखों से। और उन्होंने एक वचन किया भारत के भविष्य के लिए, जब तक लोगों के आँखों में आंसू हैं, जब तक पीड़ा है, कष्ट है, हमारा काम पूरा नहीं होगा और हमारे देश का काम पूरा नहीं होगा। और जब उन्होंने अपना पद ग्रहण किया और शपथ ग्रहण समारोह में उन्होंने कहा कि सभी के प्रति सद्भाव होना चाहिए और हम एक न्यायपूर्ण स्थायी शांति चाहते हैं हमारे बीच और सभी राष्ट्रों के साथ, एक साथ मिलकर हम लोग, भारत के लोग और अमेरिका के लोग, हम एक दूसरे को प्रेरित करते रहेंगे, विश्व को प्रेरित करते रहेंगे ताकि हम शांति की ओर बढ़ते जाएं, ताकि हम आगे बढ़ें बिना किसी प्रकार के दुर्भावना के साथ और हर आंख से आंसू हमें मिटाना है। और जो हम लोग जिनका जन्म या तो भारत में हुआ या अमेरिका में हुआ या उन लोगों के जो बेटे हैं बेटियां हैं जिनका जन्म भारत में हुआ, हमें उनके लिए काम करना है। हमें किसी के भी प्रति दुर्भावना नहीं होना है, हर एक के आँखों से आंसू पहुँचना है और हम बहुत महान देश बनेंगे, न्यायपूर्ण बनेंगे। यह जो हमारा मिशन है जो अधूरा है, इसी वजह से हम यहाँ आज टेक्सास में आए हैं और ये हमारी साझी आशा है कि हम एक साथ मिलकर आगे बढ़ेंगे। हम दो महान लोकतंत्र हैं, दो इतिहास हैं, एक साझेदारी, एक सपना, एक बेहतर भविष्य के लिए। बहुत बहुत स्वागत है आपका प्रधानमंत्री जी, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। देवियों और सज्जनों, अब एक और बात, तालियों से आप प्रधानमंत्री मोदी जी का स्वागत कीजिए और मेजॉरिटी नेता सैनी हॉयर के लिए। बाद में प्रधानमंत्री अभी स्टेज छोड़ के जा रहे हैं, वापस फिर से आएंगे। तब तक के लिए महात्मा गांधी की 150वीं सालगिरह के अवसर पे और उनका जो संदेश था अहिंसा का, उसको अमेरिका के सिविल राइट मूवमेंट्स जो कि डॉक्टर मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने जिसका नेतृत्व किया था, उसमें किस तरह का प्रभाव था उसको दर्शाता हुआ एक गॉस्पल सिंगिंग अभी करेगी अमेरिका के स्क्वायर से ये प्रदर्शन किया जाएगा, आप इसका आनंद उठाएं।
and gentlemen, we ask that you please quickly, ladies and gentlemen, return to your seats as we are waiting the program to your seats. Once again, we ask you quickly the program to resume. Once again, we ask you quickly return to your seats.
please rise for the national anthem. Namaste, everyone. My name is Lissarangu, and I'm proud to be singing the national anthem. Oh, so can you see? So proudly we hailed at the daylight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched, were so gallantly streaked. And the rocket's red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say does that star-spangled banner yet wave, o'er the land of the free and the home of the brave. Thank you. Jana Gana Mana Adhinayaka Jaya Hind Bharat Bhagya Vidhata Punjab Singh Gujarat Maratha Dravid Utkal Banga Vindh Himachal Yamuna Ganga Uchal Jaladi Taranga Tab Shubh Naame Jaage Shua Shish Maage Gahe Tab Jaya Gata Janagana Mangal Dayak Jaya He Bharat Bhagya Vidata Jaya He Jaya He Jaya He Jaya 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 Good morning, Houston. Good morning, Texas. Good morning, America. Greetings to my fellow Indians in India and around the world. Friends, this morning we have a very special person with us. He needs no
introduction. His name is familiar to every person on the planet. His name comes up in almost every conversation in the world on global politics. His every word is followed by tens of millions. He was a household name and very popular even before he went on to occupy the highest office in this great country. From CEO to Commander-in-Chief, from boardrooms to the Oval Office, from studios to global stage, from politics to the economy and to security. He has left a deep and lasting impact everywhere. Today, he is here with us. It is my honor and privilege to welcome here in this magnificent stadium and magnificent gathering. And I can say I had a chance to meet him often, and every time I found the friendliness, warmth, energy, the President of the United States of America, Mr. Donald Trump. This is extraordinary. This is यह असाधारण है, यह अभूतपूर्व है. मेरे मित्र, जैसे कि मैंने आपसे कहा, हमारी मुलाकात कई बार हुई है और हर वक्त उन्होंने गर्मजोशी और मैत्रीपूर्ण रूप से हमारी साथ मुलाकात की और बहुत ही मजेदार भी व्यक्ति हैं. मैं उनकी प्रशंसा करता हूँ किसी और चीज के लिए भी. उनका जो नेतृत्व है, अमेरिका के लिए उनका उत्साह, हर अमेरिकी के लिए उनकी चिंता, अमेरिका के भविष्य में उनका विश्वास और एक मजबूत संकल्प अमेरिका को फिर से एक महान देश बनाने के लिए. और उन्होंने पहले से अमेरिकी अर्थव्यवस्था को बहुत मजबूत फिर से बना दिया है. उन्होंने फॉर द यूनाइटेड
बहुत कुछ किया है संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए और पूरे विश्व के लिए. मेरे मित्र भारत में हमारे बहुत अच्छे संबंध है राष्ट्रपति ट्रंप के साथ. उम्मीदवार ट्रंप के जो शब्द हैं, अब की बार ट्रंप सरकार. बहुत स्पष्ट रूप से और जोरदार रूप से हम ये कहते हैं और उनका जो व्हाइट हाउस में दिवाली का मनाना, इससे वजह से कई सारे लोग खुश हुए. बहुत लोगों ने उनकी प्रशंसा की और जब मेरी उनके साथ पहली मुलाकात हुई, उन्होंने मुझसे कहा, भारत का एक सच्चा दोस्त है व्हाइट हाउस में. आपकी यहाँ आपकी उपस्थिति यह इस बात का प्रमाण है आपके इस विश्वास का. हाल के वर्षों में हमारे दोनों देश ने अपने संबंधों को नई ऊंचाइयों तक पहुंचा दिए हैं. राष्ट्रपति जी, आज सुबह ह्यूस्टन में आप इस महान भागीदारी के दिल की धड़कन आप सुन सकते हैं. विश्व के सबसे बड़े दो जो लोकतंत्र है, आप हमारे मानव बंधन के की जो गहराई है इसका महसूस कर सकते हैं हमारे दो महान देशों के बीच. किसी भी संबंध के सबसे केंद्र में होते हैं वहाँ के लोग और आपसी लोग, ह्यूस्टन से लेकर हैदराबाद तक, और बोस्टन से लेकर बैंगलोर तक, शिकागो से लेकर शिमला तक, लॉस एंजलिस से लेकर लुधियाना तक, न्यू जर्सी से लेकर न्यू दिल्ली तक, सौ से हजार करोड़ों लोग अपनी टीवी देख रहे हैं, जबकि इस समय भारत में काफी देर हो चुकी है, वो भी रविवार की रात की बहुत देर हो चुकी है. कई सैकड़ों करोड़ों लोग पूरे दुनिया भर में अलग अलग समय में जो लोग जी रहे हैं वो आज हमारे यहाँ समक्ष हैं, हमारे साथ हैं. वो इस बात के साक्षी हैं कि जो इतिहास अभी हम बना रहे हैं उसी को वो अभी अपनी नज़र से देख रहे हैं. राष्ट्रपति जी, आपने मुझे अपने परिवार से परिचित कराया था, ये 2017 की बात है, और आज के दिन मुझे बहुत ही सम्मानित महसूस हो रहा हूँ कि मैं आपको अपने परिवार से परिचित करवा रहा हूँ. भारतीय और भारतीय समुदाय के लोग जो विश्व भर में फैले हुए हैं,
देवियों सज्जनों, मैं आपके सामने पेश करता हूँ मेरा दोस्त, मेरा मित्र, जो कि भारत का मित्र है और बहुत ही महान अमरीकी राष्ट्रपति है, श्री डोनाल्ड ट्रंप जी। नमस्कार ह्यूस्टन, मैं बहुत खुश हूँ यहाँ टेक्सास में आकर अमेरिका के सबसे वफादार दोस्त के साथ प्रधानमंत्री मोदी भारत के। बहुत बहुत धन्यवाद। और प्रधानमंत्री मोदी एक बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं भारत के लिए और भारत के लोगों के लिए, और मेरे लिए बहुत सम्मान की बात है यहाँ पे उनके साथ इस ऐतिहासिक समारोह में। और हम विशेष रूप से बहुत आभारी हैं क्योंकि हमारे राष्ट्र के, हमारे मेहनती भारतीय समुदाय के जो सदस्य हैं, आप भी यहाँ पे हैं, आप सबका मैं बहुत आभारी हूँ। कुछ ही महीने पहले सबसे बड़े लोकतांत्रिक चुनाव में, हमारे विश्व के सबसे बड़े लोकतांत्रिक चुनाव में 600 मिलियन भारतीयों ने अपना मत अधिकार का उपयोग किया और उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को चुना। बहुत बहुत बधाई हो आपको प्रधानमंत्री जी। बहुत सारे लोग हैं 600 मिलियन। और इस सप्ताह की शुरुआत में एक और एक मील का पत्थर आपने मनाया। आप सबको मैं आपके जन्मदिन के लिए आपको मेरी शुभकामनाएं प्रधानमंत्री मोदी जी। और मैं ह्यूस्टन के सभी नागरिकों को कहना चाहूँगा, आप प्रभावित हुए हैं हाल में जो बाढ़ आया है यहाँ पे, हम आपका समर्थन करते हैं और हम आपके साथ खड़े रहेंगे। और अभी अभी मैं एलिंगटन फील्ड से आ रहा हूँ जो जॉइंट रिजर्व बेस है, वहाँ पे मुझे टेक्सास में बाढ़ के बारे में अवगत किया गया। हम आपके गवर्नर के साथ काम कर रहे हैं, आपके अटॉर्नी जनरल के साथ काम कर रहे हैं और आपके सेनेटर्स के साथ हम काम कर रहे हैं, टेड क्रूज, हम साथ में मेहनत कर रहे हैं आपके लिए। मेरी जो प्रशासन है, हम अथक प्रयास करेंगे जब तक आपने पुनर्निर्माण नहीं किया है, और मुझे विश्वास है कि आप यहाँ सामान्यता फिर से बहाल होगी। हर वक्त जब भी यहाँ पे कोई भी समस्या हुई है, आपने बहुत लचीलापन का प्रमाण किया है, तो इसे हम ह्यूस्टन स्ट्रॉन्ग कहते हैं। प्रधानमंत्री मोदी और मैं, हम यहाँ ह्यूस्टन आए हैं उन सभी चीज़ों को मनाने के लिए जो भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका को एकजुट करता है। मैंने अपना आभार भी व्यक्त करना चाहता हूँ जो 400 मिलियन 4 मिलियन अमेरिकी भारतीय हैं हमारे राज्य में। आप हमारे संस्कृति को और अधिक समृद्ध करते हैं, आप हमारे मूल्यों का संरक्षण करते हैं, आप हमारे समुदायों की सहायता करते हैं और आपको बहुत गर्व है अमेरिकी होने के लिए, और हमें बहुत गर्व है कि आप यहाँ अमेरिकी नागरिक के रूप में हमारे साथ हैं।
आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपको बहुत चाहते हैं और मैं कहना चाहता हूं कि मेरी प्रशासन आपकी हित में काम कर रहा है। हर रोज़ मैं जो केनेथ जस्टिन जो कि अमेरिका के राजदूत हैं भारत में और भारत के जो मंत्री है श्री जयशंकर, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों को। और हमारे साथ नासा के डेप्यूटी एडमिनिस्ट्रेटर भी हैं और डैन रुयेट जो कि रक्षा के उप सचिव हैं, गवर्नर मैट बेवन केंटकी के और कई अन्य सेनेटर्स हैं यहाँ पे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबको यहाँ आने के लिए। बहुत सारे सेनेटर्स यहाँ पे हैं, कांग्रेस के सदस्य हैं, कांग्रेसमैन ब्रेडी भी यहाँ पे हैं। उन्होंने हमें टैक्स के क्षेत्र में बहुत अच्छी कटौती दी है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, बहुत धन्यवाद यहाँ आने के लिए। जो सब नेताएं यहाँ पे हैं इस असाधारण उत्सव के लिए, हाउस के मेजॉरिटी लीडर यहाँ हैं स्टेनी हॉयर और सेनेटर्स कॉर्निन क्रूज। और मेरे राष्ट्रपति चुनाव प्रचार के लिए मैं हम जो भारत के लिए व्हाइट हाउस में एक सच्चा दोस्त होगा और राष्ट्रपति के रूप में आपका कभी कोई बेहतर दोस्त नहीं रहा है डोनाल्ड ट्रंप जैसा। प्रधानमंत्री अच्छी तरह जानते हैं और आज मैं बहुत खुश हूँ ये कहकर कि संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत के बीच जो संबंध है ये पहले से अधिक मजबूत है। हमारे दोनों देश के बीच संबंध हमारे सामान्य मूल्यों पर आधारित है, हमारी साझी प्रतिबद्धता लोकतंत्र के प्रति। हम स्वतंत्र देश हैं और हम अपने राष्ट्रीय स्वतंत्रता हमारे लिए बहुत प्रिय है। हम कानून के शासन का आदर करते हैं और हम स्वतंत्रता को बहुत चाहते हैं। हमारे जो राष्ट्रीय संविधान है ये एक ही शब्दों के साथ शुरू होते हैं, हम लोग। ये तीन शब्द हमारे दोनों संविधानों में है। इसका मतलब है कि भारत और अमेरिका में हम नागरिकों के लिए अब काम करते हैं, उनके हित में काम करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में विश्व में एक बहुत ही एक पनपता भारतीय गणराज्य हम देख रहे हैं। और एक ही दशक में प्रधानमंत्री मोदी के जो वृद्धि के अनुकूल सुधार हैं, भारत ने 300 मिलियन लोगों को गरीबी से निकाल दिया है और यह बहुत ही एक असाधारण एक नंबर है। बहुत बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने। और आने वाले दशक में 140 मिलियन भारतीय परिवार जो है ये मध्यम वर्ग में प्रवेश कर लेंगे। भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका में हम देख रहे हैं कि कुछ असाधारण हो रहा है। हमारे लोग समृद्ध हो रहे हैं पहले से बहुत अधिक, क्योंकि हम ब्यूरोक्रेसी कम कर रहे हैं और जो रेड टेप है इसे कम कर रहे हैं, जिसकी वजह से नौकरियों को पर बुरा असर पड़ता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में हमारे टैक्स कटौती की वजह से और हमारे जो सारे महान सेनेटर्स और कांग्रेस के सदस्य जो यहाँ हैं और कर्मचारियों के अनुकूल हमारे नीतियों की वजह से हमारी अर्थव्यवस्था रिकॉर्ड के बाद रिकॉर्ड तोड़ रही है। हमने 6 मिलियन नए नौकरियां पैदा किए हैं। हमने 700,000 नौकरियां यहीं टेक्सास में हमने सूचित किए हैं। और ये बहुत महत्वपूर्ण है कि इसमें 70,000 विनिर्माण के क्षेत्र में टेक्सास में भी हमने रोजगार सृजन किया है। लोग कहते थे कि यह असंभव है, जो बेरोजगारी है, बेरोजगारी को टेक्सास में जो बेरोजगारी दर है ये सबसे कम दर है हमारे देश के इतिहास में।
और संयुक्त राज्य अमेरिका में भाग बेरोजगारी यह सबसे न्यूनतम स्तर पर पहुंच गया है 51 वर्षों में। ये बहुत जल्द हम समझते हैं कि यह एक ऐतिहासिक न्यूनतम स्तर पर हम ले आएंगे। अफ्रीकी अमेरिकियों के बीच और एशियाई अमेरिकियों के बीच, हिस्पानिक अमेरिकियों के बीच बेरोजगारी जो है ये सबसे न्यूनतम स्तर तक पहुंच गया हमारे देश के इतिहास में। और पिछले दो वर्षों के दौरान बेरोजगारी दर जो है भारतीय अमेरिकियों के बीच यह 33% कम हुआ है। वेतन बढ़ रहे हैं, आय बढ़ रही है लोगों की और असमानताएं कम हो रहे हैं। सबसे बड़ी तेजी से असमानताएं कम हो रही हैं। पिछले 12 महीनों में जो औसत कर्मचारी है $1,000 अतिरिक्त अपने घर ले गया है क्योंकि वेतन बढ़ रहे हैं और $3,000 उनको प्राप्त हुआ है टैक्स कटौतियों की वजह से। और इतिहास में पहली दफा जो नए कर्मचारी हैं, जो युवा लोग हैं, ये अल्पसंख्यक कम समुदायों से है, महिलाएं हैं, पहली दफा हम ये प्रवृत्ति देख रहे हैं। हमारे अमेरिका के जो कर्मचारियों के प्रति जो हमने प्रतिज्ञा की है, हमने परीक्षण के अवसर, रोजगार के अवसर के लिए हम काम कर रहे हैं और अमेरिकी कंपनियों ने प्रतिबद्धता जताई है रोजगार बढ़ाने के लिए। हमने टैक्स कटौती को पारित किया है, टैक्स सुधार हमने किए हैं। हमारे देश के इतिहास में ये सबसे बड़े सुधार हैं। हमने कई सारे नियम खत्म करे हैं जिनका प्रतिकूल असर नौकरियों पर पड़ता है और जो औसत अमेरिकी परिवार है हम इनको $3,000 अतिरिक्त देते हैं हर वर्ष। और हमारे देश के इतिहास में हमने कभी इतने बड़ी संख्या में नियमों को खत्म नहीं किया है किसी भी सरकार में। हर रोज जो भारतीय अमेरिकी समुदाय ये हमारे देश को और मजबूत कर रहा है, हमारे भविष्य का निर्माण हम कर पा रहे हैं। वे मार्गदर्शी दवाओं का विकास कर रहे हैं ताकि हम बीमारी कम कर रहे हैं। हम प्रौद्योगिकियों का विकास कर रहे हैं जिसकी वजह से विश्व बदल रहा है और वे नए रोजगार प्रदान कर रहे हैं हमारे समकक्ष नागरिकों के लिए। प्रधानमंत्री मोदी जी, मैं आपके साथ काम करने के लिए उत्सुक हूँ ताकि हम अपने देशों को और अधिक समृद्ध बनाएं, पहले से बहुत अधिक। और यही हो रहा है, जो आर्थिक चमत्कार हो रहा है हमारे युग में ये शुरू हो रहे हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में कोई बेहतर समय नहीं था रोजगार लोगों की भर्ती करने के लिए और अपने सपनों को साकार करने के लिए। भारतीय जो कंपनियां हैं वे हजारों अमेरिकी लोगों को रोजगार प्रदान करते हैं इस्पात के क्षेत्र समेत। 2018 में जो भारत के JSW स्टील हैं उन्होंने कहा कि वे $500 मिलियन का निवेश करेंगे एक स्टील संयंत्र को पुनः जीवित करने के लिए ओहायो के राज्य में। और हम भारत के जो बढ़ते निवेश हैं लोन स्टार स्टेट में, हम यहाँ इनका स्वागत करते हैं। पूरे विश्व के जो देश हैं वे संयुक्त राज्य अमेरिका में निवेश कर रहे हैं क्योंकि जानते हैं कि हमारी सबसे बेहतर अर्थव्यवस्था है, बेहतर कर्मचारी हैं। अभी जो निवेश हो रहा है पहले से बहुत अधिक है और हम सबको धन्यवाद देना चाहते हैं। भारत ने कभी इतना निवेश नहीं किया है संयुक्त राज्य अमेरिका में जैसे वो अब कर रहे हैं और हम भी परस्पर कर रहे हैं, हम भारत में भी निवेश कर रहे हैं। मंगलवार को दो जापानी कंपनियों टोयोटा और निसान उन्होंने कहा कि उनका जो संयुक्त निवेश है वो $800 मिलियन होगा जिसकी वजह से 900 नौकरियां हम उत्पन्न करेंगे यहाँ टेक्सास में। और साथ में हम अमेरिका के निर्यात को भी बढ़ा रहे हैं भारत में। भारत का जो बाजार है सबसे तेजी से बढ़ रहा है। हम प्रतिबद्ध हैं ये सुनिश्चित करने के लिए कि भारतीय लोगों को सबसे बेहतर पदार्थों तक पहुंच प्राप्त हो और जिसमें पदार्थों पर लेबल होगा मेड इन यूएसए।
और बहुत ही जल्दी भारत को एक बहुत ही विश्व स्तरीय अमेरिकन उत्पाद मिल पाएगा और वो है एनबीए बास्केटबॉल का. अच्छी लग रहा है सुन के, मुझे लगता है बहुत अच्छा लग रहा है सुनने का. अगले हफ्ते कई हजार लोग इकट्ठा होंगे मुंबई में कि वो सबसे पहला भारत में एनबीए के बास्केटबॉल का खेल देखने आएंगे. क्या मुझे आप निमंत्रण देंगे प्रधानमंत्री जी उस खेल को देखने के लिए? मैं आ भी सकता हूँ, आपको सतर्क रहना पड़ेगा, मैं आ सकता हूँ. और हमारे व्यावसायिक संबंधों को अगर हम व्यापक करने की बात करें, मुझे लगता है ऊर्जा की सुरक्षा से ज़्यादा महत्वपूर्ण और कोई बात नहीं है. सबसे पहली बार अमेरिका ने सबसे नंबर वन ऑयल और प्राकृतिक गैस का उत्पादक बना है इस पूरे पृथ्वी में, और नंबर वन जो हमारी पोजीशन है और वो सबसे ज़्यादा उसमें से जो उत्पादन होता है वो इस महान स्टेट टेक्सास से ही होता है. इसका मतलब यह है कि और यहाँ पे रोजगार बनते हैं और वेतन बढ़ते हैं और कम पंप में कम प्राइस में आपको तेल मिल जाएगा. और पिछले साल हमने सुना कि भारत की एक कंपनी है पेट्रोनेट जिसने 5 बिलियन टन एलएनजी हर साल अमेरिका से खरीदने का वादा किया है. और उसका मतलब यह है कि बहुत सारे बिलियन डॉलर के एनजीए निर्यात करे जाएंगे भारत में आज से कुछ सालों में. और हमारे पास बहुत एलएनजी है. पिछले कुछ सालों एक साल में क्रूड का जो निर्यात हुआ है भारत में वो 400% बढ़ गया है और लिक्विफाइड नेचुरल गैस का निर्यात रिकॉर्ड नंबर से आगे ही बढ़ता चला जा रहा है. ये सब के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद. ये जो बहुत ही उल्लेखनीय निर्यात हो रहे हैं इससे अमेरिका में रोजगार बढ़ता है, इसके अलावा स्वतंत्रता और सुरक्षा भारत की इससे बढ़ जाती है. हमारे देशों को सुरक्षित रखने के लिए भारत और अमेरिका ने एक और भी बहुत ही मजबूत सुरक्षा की साझेदारी को बनाने का सोचा है. अब डिफेंस डील्स जो है 18 बिलियन डॉलर्स की हो चुकी है. हम सबसे बड़े डिफेंस मैकेनिज्म और तंत्र बनाते हैं इस पूरे विश्व में और भारत इस बात को भली भांति जानता है. हम उत्सुक है कि हम आगे जाकर के और भी बहुत सारे ये डिफेंस के समझौतों को संपन्न करेंगे. अमेरिका में हम एक यूनाइटेड स्टेट्स स्पेस फोर्स का निर्माण कर रहे हैं और हम बहुत करीबी से भारत के साथ काम कर रहे हैं ताकि हम अंतरिक्ष के क्षेत्र में भी सहयोग करें. नवंबर में यूनाइटेड स्टेट्स और अमेरिका एक बहुत ही ड्रामेटिक प्रगति को दिखाएंगे हमारे सुरक्षा संबंधित संबंधों को. पहली बार ट्राई सर्विस मिलिट्री एक्सरसाइज का आयोजन किया जाएगा हम दोनों देशों के बीच में. इसका नाम है टाइगर ट्रायम्फ. मुझे लगता है नाम बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा नाम है, बहुत बढ़िया नाम है. आज हम उन सभी को सम्मानित करना चाहते हैं इंडियन मिलिट्री और अमेरिका की सर्विस की जिन्होंने साथ में काम किया हमारी स्वतंत्रता को सुरक्षित रखने के लिए. हमें बहुत डिफेंस और लिबर्टी को सुरक्षित रखना चाहते हैं, खास करके रेडिकल इस्लामिक जो आतंकवादी है उनसे बचाव करने के लिए हम तैयार हैं. बहुत बहुत धन्यवाद. भारत और अमेरिका दोनों ही ये भी समझते हैं कि हमारे समुदाय को सुरक्षित रखने के लिए हमें सुरक्षा करनी पड़ेगी अपने बॉर्डर्स की, अपनी सीमाओं की. जब से मैंने पद ग्रहण किया है मेरी शासन ने एक फार रीचिंग एफर्ट को लॉन्च किया है जिसमें कि हम जो एप्लीकेशंस को स्क्रीन करते हैं और हम ये देख रहे हैं कि जो खतरे हैं हमारे सुरक्षा के लिए उनको हम अपने देश में आने नहीं देंगे. और इसलिए हम बहुत सारे प्रयासों को और मजबूत कर रहे हैं जो कि आज तक हमने कभी नहीं किया है. हम रोज़ इस काम को जारी कर रहे हैं और बहुत जल्दी हम
बॉर्डर सिक्योरिटी के हर एक ही क्षेत्र में काम करेंगे। हम सोचते हैं कि सीमा सुरक्षा बहुत जरूरी है भारत के, अमेरिका के लिए और भारत के लिए भी, और ये बात हम बहुत अच्छे से समझते हैं। और आगे अभूतपूर्व कार्य कर रहे हैं हमारे दक्षिण सीमाओं को सुरक्षित करने के लिए और अवैध प्रवास को रोकने के लिए। और मैं मेक्सिको के राष्ट्रपति का धन्यवाद अदा करना चाहूँगा कि आज के दिन में 27,000 सैनिक हैं हमारे दक्षिण सीमा पर, और बहुत ही अद्भुत है जितना ऐसा काम हुआ है उसमें। अवैध प्रवास बहुत ही अनफेयर है जो ऐसे लोगों के लिए जो अपने कर अदा करते हैं और हमारे नियमों के आधार पर चलते हैं। लेकिन वॉशिंगटन में कुछ ऐसे लोग हैं जो कि आपके हेल्थ केयर को पूरा उठा लेंगे, जिसमें कि वो फ्री बेनिफिट देना चाहते हैं ऐसे लोगों को जो हमारे देश में अवैध तरीके से आए हैं। हम बिल्कुल भी इसे स्वीकार नहीं कर सकते, हमें बिल्कुल भी स्वीकार नहीं है ये, क्योंकि अगर हम ऐसा ना करेंगे तो वो नहीं आएंगे, अगर हम उन्हें लाभ नहीं देंगे तो वो नहीं आएंगे। इसलिए मैं बिल्कुल भी राजनीति को, आपके हेल्थ केयर को चुराने का मौका नहीं देना चाहता हूँ, और उसको चुरा करके अवैध प्रवासियों को नहीं देना चाहते हूँ। मैं चाहता हूँ कि जो सबसे ज़्यादा लॉयल्टी है वो हमें अमेरिका के लोगों के हित में काम करना चाहिए, चाहे वो जैसे अमेरिकन, चाहे वो अफ्रीकी अमेरिकन हो, चाहे वो स्पैनिश अमेरिकन हो, चाहे वो भारतीय अमेरिकन हो। सबसे पहले हम अपने नागरिकों के हित में काम करेंगे और हम अपने भारतीय अमेरिकी नागरिकों को पहले देखेंगे, जिससे पहले कि हम अवैध इमिग्रेंट्स को देखें। हम चाहते हैं कि हम ऐसे राष्ट्र का निर्माण करें जिसमें जो अमेरिका में पैदा हुआ बच्चा है उसको अच्छे स्कूल में शिक्षा मिले, उसको अच्छे रोजगार मिले और उसको अच्छा अवसर मिले कि वो, उसको भी अमेरिकन ड्रीम हासिल हो सके। हमें अमेरिकन ड्रीम बहुत पसंद है। और मैं बस अंत में ये कहना चाहूँगा कि अमेरिका हमेशा ही एक ऐसा राष्ट्र रहा है जिसमें कि पेट्रियट्स रहे और पायनियर्स रहे हैं और फ्री थिंकर्स रहे हैं और बहुत ही मेहनती रोजगार करने वाले लोग रहे हैं, जिन्होंने अपने व्यवसाय को समझा और अपने बच्चों को ये सिखाया है कि वो अपना सबसे अच्छा काम करके दिखाएं। रोज़ के रोज़ भारतीय अमेरिकी लोग इसी अमेरिका की महानता की कहानी लिख सकते हैं। और मुझे लगता है आज यहाँ पे जितने भी लोग हैं उन सभी का बहुत एक महत्वपूर्ण काम है एक भारत और अमेरिका के बहुत ही उज्जवल भविष्य के प्रति काम करने के लिए। और इस विजन को पाने के लिए हम अपने जो संबंध हैं भारत के साथ में, हम उसको और मजबूत कर रहे हैं और हम ये जता रहे हैं कि लोकतंत्र की शक्ति क्या होती है और जो स्वतंत्र लोग होते हैं उनके संभावनाएं क्या होती हैं, उनके सामर्थ्य क्या होते हैं, और साथ मिलकर के हम अपने संबंधों को और गहन करते रहेंगे। हम आदर करेंगे डिग्निटी का और हमारे नागरिकों का, और हम बहुत ही अद्भुत समृद्धि को अपने लोगों के लिए प्राप्त करेंगे, अपने बच्चों के लिए और पूरे विश्व के लिए। हम नए बीमारियों के हल ढूंढना चाहते हैं ताकि बहुत लोगों की जानें बच सकें। हम बहुत आधुनिक तकनीक लेके आएंगे ताकि बहुत सारे लोग, कई करोड़ लोग गरीबी से हट उठ सकें। हम अंतरिक्ष में भी काम करेंगे ताकि मानव की जो ऊंचाइयां हैं हम नई ऊंचाई पा सकें। हम अपने सारी मूल्य को आदर देंगे ताकि हम अपनी स्वतंत्रता को सुरक्षित कर सकें और अपने आगे हमारी जो डेस्टिनी है इसको हम खुद नियंत्रण में ला सकें। हम चाहते हैं कि हमारे लोगों को और शक्तिशाली बनाया जाए, हमारे जो समृद्धि हो और हमारा जो भविष्य है वो और उज्जवल हो। और मैं अंत में एक बार फिर सबका धन्यवाद अदा करना चाहूँगा, खास करके विशेष रूप से एक ऐसे महान आदमी और ऐसे महान नेता को धन्यवाद करना चाहूँगा जो कि भारत के प्रधानमंत्री हैं और मेरे मित्र श्री नरेंद्र मोदी। बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान आप सबका भला करे, आप भारत का भी, अमेरिका का भी। बहुत बहुत धन्यवाद।
और अब मैं मंच पर इस असाधारण सभा के समक्ष मैं प्रधानमंत्री मोदी जी को मंच पर आमंत्रित करता हूं, जो अपनी अपने विचार साझा करेंगे। अपने बहुत बहुत धन्यवाद आप सब के लिए। अगर आपको अनुवाद की जरूरत है, चैनल वन हिंदी टू इंग्लिश। Thank you, President Trump. Thanks a lot. Howdy, my friends. ये जो दृश्य है, ये जो माहौल है, ये अकल्पनीय है। और जब टेक्सास की बात आती है तो हर बात भव्य होनी, विशाल होनी, ये टेक्सास के स्वभाव में है। टेक्सास की स्पिरिट यहां भी रिफ्लेक्ट हो रही है। इस अपार जनसमूह की उपस्थिति केवल एरिथमेटिक तक ही सीमित नहीं है। आज हम यहां एक नई हिस्ट्री बनते हुए देख रहे हैं और एक नई केमिस्ट्री भी। एनआरजी की ये एनर्जी भारत और अमेरिका के बीच बढ़ती सिनर्जी की गवाह है। प्रेसिडेंट ट्रंप का यहां आना अमेरिका की महान डेमोक्रेसी के अलग अलग प्रतिनिधियों का, चाहे वो रिपब्लिकन हो डेमोक्रेट हो, उनका यहां आना और भारत के लिए, मेरे लिए इतनी प्रशंसा में काफी कुछ कहना, मुझे बहुत शुभकामनाएं देना, स्टेनी हायर, सेनेटर कॉर्निन, सेनेटर क्रूज,
और अन्य साथियों ने जो भारत की प्रगति के बारे में कहा है, जो प्रशंसा की है, वो अमेरिका में रहने वाले भारतीयों का, उनके सामर्थ्य, उनके अचीवमेंट का सम्मान है। ₹130 करोड़ यानी 1.3 बिलियन भारतीयों का ये सम्मान है। इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के अलावा भी बहुत से अमेरिकी मित्र आज यहां इस कार्यक्रम में आए हैं। मैं हर हिंदुस्तानी की तरफ से सभी का हृदय से स्वागत करता हूं। मैं इस कार्यक्रम के आयोजकों को भी बधाई देता हूं। मुझे बताया गया है कि इसके लिए बड़ी संख्या में लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराया था, लेकिन जगह की कमी के कारण हजारों लोग यहां नहीं आ पाए। जो लोग यहां नहीं आ पाए, मैं व्यक्तिगत रूप से उनसे क्षमा मांगता हूं। मैं ह्यूस्टन टेक्सास प्रशासन को भी, उनकी भी भरी भरी प्रशंसा करूंगा, जिसने 2 दिन पहले अचानक बदले मौसम के बाद हाउडी मोदी, लेकिन मोदी अकेले कुछ नहीं है। मैं 130 करोड़ भारतीयों के आदेश पर काम करने वाला एक साधारण व्यक्ति हूं। और इसलिए जब आपने पूछा है हाउडी मोदी, तो मेरा तो मन कहता है उसका जवाब यही है, भारत में सब अच्छा है। सब चंगा सी, बदाज मजामा छे, अंता बागुंदी, एल्ला चिन्ना गिरे, एल्लाम सौकियम, सर्वच्छान चल आए। सब खूब भालो, सबु भल्ला अच्छी। साथियों, हमारे अमेरिकी मित्रों को ये आश्चर्य हो रहा होगा कि मैंने क्या बोला है। प्रेसिडेंट ट्रंप और मेरे अमेरिकी मित्रों, मैंने इतना ही कहा है, एवरीथिंग इज फाइन। लेकिन भारत की कुछ अलग अलग भाषाओं में हमारी लिबरल और डेमोक्रेटिक सोसाइटी की बहुत बड़ी पहचान है। ये हमारी भाषाएं सदियों से
हमारे देश में सैकड़ों भाषाएं सैकड़ों बोलियां सह अस्तित्व की भावना के साथ आगे बढ़ रही है और आज भी करोड़ों लोगों की मातृभाषा बनी हुई है। और साथियों, सिर्फ भाषा ही नहीं, हमारे देश में अलग अलग पंथ, दर्जनों संप्रदाय, अलग अलग पूजा पद्धतियां, सैकड़ों तरह का अलग अलग क्षेत्रीय खान पान, अलग अलग वेशभूषा, अलग अलग मौसम ऋतु चक्र इस धरती को अद्भुत बनाते हैं। विविधता में एकता, यही हमारी धरोहर है, यही हमारी विशेषता है। भारत की यही डाइवर्सिटी हमारी वाइब्रेंट डेमोक्रेसी का आधार है, यही हमारी शक्ति है, यही हमारी प्रेरणा है। हम जहां भी जाते हैं इंडियन डेमोक्रेसी की शक्ति का परचम पूरी दुनिया में लहरा दिया। इस चुनाव में 61 करोड़ यानी कि 610 मिलियन से अधिक वोटर्स ने हिस्सा लिया। एक तरह से अमेरिका की टोटल पॉपुलेशन का लगभग डबल। इसमें भी 8 करोड़ यानी 80 मिलियन युवा तो ऐसे हैं जो फर्स्ट टाइम वोटर थे। भारत की डेमोक्रेसी के इतिहास में सबसे ज्यादा विमेन वोटर्स ने इस बार वोट डाला था और इस बार सबसे ज्यादा संख्या में महिलाएं चुनकर भी आई हैं। साथियों, 2019 के चुनाव ने एक और नया रिकॉर्ड स्थापित किया। 60 साल के बाद, आफ्टर 6 decades, 60 साल के बाद ऐसा हुआ जब पूर्ण बहुमत के साथ बनी कोई सरकार अपना 5 साल का कार्यकाल पूरा करके पहले से ज्यादा संख्या बल के साथ लौटी। ये सब आखिर क्यों हुआ, किसकी वजह से हुआ? जी नहीं, मोदी की वजह से नहीं हुआ, ये हिंदुस्तान वासियों के कारण हुआ है। साथियों, धैर्य हम भारतीयों की पहचान है, लेकिन अब हम अधीर है देश के विकास के लिए। 21वीं सदी में देश को नई ऊंचाई पर ले जाने के लिए आज भारत का सबसे चर्चित शब्द है विकास। आज भारत का सबसे बड़ा मंत्र है सबका साथ सबका विकास। आज भारत की सबसे बड़ी नीति है
जन भागीदारी पब्लिक पार्टिसिपेशन आज भारत का सबसे प्रचलित नारा है संकल्प से सिद्धि और आज भारत का सबसे बड़ा संकल्प है न्यू इंडिया भारत आज न्यू इंडिया के सपने को पूरा करने के लिए दिन रात एक कर रहा है और इसमें सबसे खास बात है कि हम किसी दूसरे से नहीं बल्कि खुद अपने आप से मुकाबला कर रहे हैं We are challenging ourselves. We are changing ourselves. साथियों आज भारत पहले के मुकाबले और तेज गति से आगे बढ़ना चाहता है आज भारत कुछ लोगों की इस सोच को चैलेंज कर रहा है जिनकी सोच है कुछ बदल ही नहीं सकता है बीते 5 सालों में 130 करोड़ भारतीयों ने मिलकर हर क्षेत्र में ऐसे नतीजे हासिल किए हैं जिनकी पहले कोई कल्पना भी नहीं कर सकता था वी आर एमिंग हाई वी आर अचीविंग हायर भाइयों और बहनों 7 दशकों में देश का रूरल सैनिटेशन 38% पहुंचा था 5 साल में हमने 11 करोड़ यानी 110 मिलियन से ज्यादा शौचालय बनवाए आज रूरल सैनिटेशन 99% पर है देश में कुकिंग गैस कनेक्शन भी पहले 55% के करीब था 5 साल के भीतर भीतर हमने इसे 95% पहुंचा दिया सिर्फ 5 साल में हमने 15 करोड़ यानी 150 मिलियन से ज्यादा लोगों को गैस कनेक्शन से जोड़ा है भारत में रूरल रोड कनेक्टिविटी यह भी पहले सिर्फ 55% थी 5 साल में हम इसे 97% तक ले गए सिर्फ 5 साल में हमने देश के ग्रामीण इलाकों में 2 लाख किलोमीटर यानी 200,000 किलोमीटर से ज्यादा सड़कों का निर्माण किया है भारत में 50% से भी कम लोगों के बैंक अकाउंट थे आज 5 साल में लगभग 100% परिवार
बैंकिंग व्यवस्था से जुड़ चुके हैं। 5 साल में हमने 37 करोड़ यानी 370 मिलियन से ज्यादा लोगों के नए बैंक अकाउंट खुलवाए हैं। साथियों, आज जब लोगों की बेसिक नेसेसिटीज की चिंता कम हो रही है तो वो बड़े सपने देख पा रहे हैं। उन्हें अचीव करने के लिए सारी एनर्जी उस दिशा में लगा रहे हैं। साथियों, हमारे लिए जितना ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का महत्व है, उतना ही ईज ऑफ लिविंग का भी। और उसका रास्ता है एम्पावरमेंट। जब देश का सामान्य मानवी एम्पावर होगा तो देश का सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत तेज गति से आगे बढ़ेगा। मैं आपको आज एक उदाहरण देता हूं। साथियों, आजकल कहा जाता है डेटा इज द न्यू ऑयल। आप ह्यूस्टन के लोग, ऑयल की जब बात आती है तो इसका मतलब भली भांति जानते हैं। मैं इसमें यह भी जोड़ूंगा कि डेटा इज द न्यू गोल्ड। इंडस्ट्री फॉर 4.0 का तो सारा फोकस ही डेटा पर है। अगर पूरी दुनिया में, जरा गौर से सुनिए, अगर पूरी दुनिया में सबसे कम कीमत पर डेटा कहीं उपलब्ध है तो वो देश है भारत। आज भारत में 1 GB डेटा की कीमत है सिर्फ 25 to 30 सेंट के आसपास, यानी $1 का भी चौथाई हिस्सा। और मैं ये भी बताना चाहूंगा कि 1 GB डेटा की वर्ल्ड एवरेज की कीमत इससे 25 से 30 गुना ज्यादा है। ये सस्ता डेटा भारत में डिजिटल इंडिया की एक नई पहचान बन रहा है। सस्ते डेटा ने भारत में गवर्नेंस को रीडिफाइन भी किया है। आज भारत में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स की करीब करीब 10,000 सर्विसेज ऑनलाइन उपलब्ध है। साथियों, एक समय था जब पासपोर्ट बनने में 2 से 3 महीने लगते थे। अब 1 हफ्ते से भी कम समय में पासपोर्ट घर आ जाता है। पहले वीजा को लेकर किस तरह की दिक्कतें थी ये शायद आप ज्यादा जानते हैं। आज यूएस भारत के ई वीजा फैसिलिटी के सबसे बड़े यूजर्स में से एक है। साथियों, एक समय था जब नई कंपनी के रजिस्ट्रेशन में 2-2, 3-3 हफ्ते लग जाते थे। अब
24 घंटे में नई कंपनी रजिस्टर हो जाती है। एक समय था जब टैक्स रिटर्न भरना बहुत बड़ा सिरदर्द होता था, टैक्स रिफंड आने में महीनों लग जाते थे। अब जो बदलाव आया है वो सुनेंगे तो आप चौंक जाएंगे। इस बार 31 अगस्त को एक दिन में, मैं सिर्फ एक दिन की बात कर रहा हूं, एक दिन में करीब 50 लाख यानी 5 मिलियन लोगों ने अपना इनकम टैक्स रिटर्न ऑनलाइन भरा है। यानी सिर्फ एक दिन में ही 50 लाख रिटर्न, यानी ह्यूस्टन की कुल पॉपुलेशन के भी डबल से ज्यादा। और दूसरी सबसे बड़ी बात, जो टैक्स रिफंड महीनों में आता था वो अब हफ्ते 10 दिन में सीधे बैंक में ट्रांसफर हो जाता है। भाइयों और बहनों, तेज विकास का प्रयास कर रहे किसी भी देश में अपने नागरिकों के लिए वेलफेयर स्कीम्स आवश्यक होती है। जरूरतमंद नागरिकों के लिए वेलफेयर स्कीम चलाने के साथ साथ नए भारत के निर्माण के लिए कुछ चीजों का फेयरवेल भी दिया जा रहा है। हमने जितना महत्व वेलफेयर को दिया है उतना ही फेयरवेल को भी दे रहे हैं। इस 2 अक्टूबर को जब देश महात्मा गांधी की 150वीं जन्म जयंती मनाएगा तो भारत ओपन डेफिकेशन को फेयरवेल दे देगा। भारत बीते 5 सालों में 1500 से ज्यादा बहुत पुराने कानूनों को भी फेयरवेल दे चुका है। भारत में दर्जनों टैक्स का जो जाल था वो भी बिजनेस फ्रेंडली माहौल बनाने में रुकावट खड़ी करता था। हमारी सरकार ने टैक्स के इस जाल को फेयरवेल दे दिया और जीएसटी लागू किया। बरसों बाद देश में वन नेशन वन टैक्स का सपना हमने साकार कर दिखाया है। साथियों, हम करप्शन को भी चैलेंज कर रहे हैं, उसे हर स्तर पर फेयरवेल देने के लिए एक के बाद एक कदम उठा रहे हैं। बीते 2-3 साल में भारत ने 3.5 लाख यानी 350,000 से ज्यादा संदिग्ध कंपनियों को भी फेयरवेल दे दिया है। हमने 8 करोड़ यानी 80 मिलियन से ज्यादा ऐसे फेक नेम्स को भी फेयरवेल दे दिया है जो सिर्फ कागजों पर थे और सरकारी सेवाओं का फायदा उठा रहे थे। और साथियों, आप कल्पना कर सकते हैं, इन फर्जी नामों को हटाकर कितने रुपये गलत हाथों में जाने से बचाए गए हैं। करीब करीब 1.5 लाख करोड़ रुपये यानी तकरीबन 20 बिलियन यूएस डॉलर्स
एक देश में हम देश में एक ट्रांसपेरेंट इकोसिस्टम बना रहे हैं ताकि विकास का लाभ हर भारतीय तक पहुंचे। और भाइयों बहनों, एक भी भारतीय विकास से दूर रहे ये भी भारत को मंजूर नहीं है। देश के सामने 70 साल से एक और बड़ा चैलेंज था जिसे कुछ दिन पहले भारत ने फेयरवेल दे दिया है। आप समझ गए, ये विषय है आर्टिकल 370 का। आर्टिकल 370 ने जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों को विकास से और समान अधिकारों से वंचित रखा था। इस स्थिति का लाभ आतंकवाद और अलगाववाद बढ़ाने वाली ताकतें उठा रही थी। अब भारत के संविधान ने जो अधिकार बाकी भारतीयों को दिए हैं वही अधिकार जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लोगों को भी मिल गए हैं। वहां की महिलाओं, बच्चों, दलितों के साथ हो रहा भेदभाव खत्म हो गया है। साथियों, हमारी पार्लियामेंट के अपर हाउस, लोअर हाउस दोनों में घंटों तक इस पर चर्चा हुई, जिसका देश और दुनिया में लाइव टेलीकास्ट हुआ। भारत में हमारी पार्टी के पास अपर हाउस यानी राज्यसभा में बहुमत नहीं है, बावजूद इसके हमारी पार्लियामेंट के अपर हाउस और लोअर हाउस दोनों ने इससे जुड़े फैसलों को दो तिहाई बहुमत से पास किया है। मैं आप सबसे आग्रह करता हूं हिंदुस्तान के सभी सांसदों के लिए स्टैंडिंग ओवेशन हो जाए। हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। भारत अपने यहां जो कर रहा है उससे कुछ ऐसे लोगों को भी दिक्कत हो रही है। जिनसे खुद अपना देश संभल नहीं रहा है।
इन लोगों ने भारत के प्रति नफरत को ही अपनी राजनीति का केंद्र बना दिया है। ये वो लोग हैं जो अशांति चाहते हैं, आतंक के समर्थक हैं, आतंक को पालते पोसते हैं। उनकी पहचान सिर्फ आप नहीं, पूरी दुनिया अच्छी तरह जानती है। अमेरिका में 9/11 हो या मुंबई में 26/11 हो, उसके साजिशकर्ता कहां पाए जाते हैं? साथियों, अब समय आ गया है कि आतंकवाद के खिलाफ और आतंकवाद को बढ़ावा देने वालों के खिलाफ निर्णायक लड़ाई लड़ी जाए। मैं यहां पर जोर देकर कहना चाहूंगा कि इस लड़ाई में प्रेसिडेंट ट्रंप पूरी मजबूती के साथ आतंक के खिलाफ खड़े हुए हैं। एक बार आतंक के खिलाफ लड़ने का राष्ट्रपति ट्रंप का जो मनोबल है, हम सब मिलकर के उनको भी स्टैंडिंग ओवेशन देंगे। थैंक यू दोस्तों। भाई और बहनों, भारत में बहुत कुछ हो रहा है, बहुत कुछ बदल रहा है और बहुत कुछ करने के इरादे लेकर के हम चल रहे हैं। हमने नए चैलेंजेस तय करने की, उन्हें पूरा करने की एक जीत ठान रखी है। देश की इन्हीं भावनाओं पर मैंने कुछ दिन पहले एक कविता लिखी थी। उसकी दो पंक्ति सुना रहा हूं आज। अभी तो समय नहीं है, ज्यादा नहीं कहूंगा। वो जो मुश्किलों का अंबार है, वही तो मेरे हौसलों की मीनार है, वही तो मेरे हौसलों की मीनार है। साथियों, भारत आज चुनौतियों को टालना टाल नहीं रहा, हम चुनौतियों से टकरा रहे हैं। भारत आज थोड़े बहुत इंक्रीमेंटल चेंज पर नहीं, समस्याओं के पूर्ण समाधान पर जोर दे रहा है। असंभव सी लगने वाली
तमाम बातों को भारत आज संभव करके दिखा रहा है। साथियों, अब भारत ने 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी के लिए कमर कसी है। हम इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट और एक्सपोर्ट बढ़ाने पर जोर दे रहे हैं। हम पीपल फ्रेंडली, डेवलपमेंट फ्रेंडली और इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली माहौल बनाते हुए आगे बढ़ रहे हैं। हम इंफ्रास्ट्रक्चर पर 100 लाख करोड़ रुपए, करीब करीब 1.3 ट्रिलियन डॉलर खर्च करने वाले हैं। साथियों, बीते 5 वर्षों में दुनिया में तमाम अनिश्चितताओं के बावजूद भी भारत की ग्रोथ रेट एवरेज 7.5% रही है। और ये भी ध्यान रखिए, पहले की किसी सरकार के पूरे कार्यकाल का एवरेज देखें तो ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है। पहली बार एक साथ लो इन्फ्लेशन, लो फिस्कल डेफिसिट और हाई ग्रोथ का दौर आया है। आज भारत दुनिया के बेहतरीन एफडीआई डेस्टिनेशन में से एक है। साल 2014 से 2019 तक एफडीआई इनफ्लो में करीब करीब 2 गुनी बढ़ोतरी हुई है। अभी हाल में ही हमने सिंगल ब्रांड रिटेल में एफडीआई के नॉर्म्स को आसान बनाया है। कोल माइनिंग और कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग में विदेशी इन्वेस्टमेंट अब 100% तक हो सकता है। मैं कल एनर्जी सेक्टर के सीईओ से यहां ह्यूस्टन में मिला। भारत ने कॉरपोरेट टैक्स में भारी कमी का जो निर्णय लिया है उससे वो सारे के सारे लोग बहुत ही उत्साहित नजर आए। उनका फीडबैक है कि कॉरपोरेट टैक्स कम करने के फैसले से सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि ग्लोबल बिजनेस लीडर्स में बहुत पॉजिटिव मैसेज गया है। ये फैसला भारत को और ग्लोबल कॉम्पिटिटिव बनाएगा। साथियों, भारतीयों के लिए अमेरिका में और अमेरिकियों के लिए भारत में आगे बढ़ने की अपार संभावना है। 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी के लिए न्यू इंडिया का सफर और प्रेसिडेंट ट्रंप के नेतृत्व में अमेरिका की मजबूत इकोनॉमिक ग्रोथ इन संभावनाओं को नए पंख लगा देंगे। प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपने संबोधन में जिन इकोनॉमिक मिरेकल्स की बात कही वो सोने में सुहागा हो गए। आने वाले 2-3 दिनों में प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ मेरी बातचीत होने वाली है। मैं उम्मीद करता हूं कि उससे भी कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स निकलेगा। वैसे तो प्रेसिडेंट ट्रंप मुझे टफ नेगोशिएटर कहते हैं, लेकिन वो खुद भी द आर्ट ऑफ द डील में माहिर है। और मैं उनसे बहुत कुछ सीख रहा हूं।
साथियों एक बेहतर भविष्य के लिए हमारा ये फॉरवर्ड मार्च अब और तेज गति से बढ़ने वाला है। आप सभी साथी इसका अहम हिस्सा है, ड्राइविंग फोर्स है। आप अपने वतन से दूर है लेकिन वतन की सरकार आपसे दूर नहीं है। बीते 5 वर्षों में हमने इंडियन डायस्पोरा से संवाद के मायने को और संवाद के तरीके दोनों बदल दिए हैं। अब विदेशों में भारत के दूतावास और काउंसलेट सिर्फ सरकारी कार्यालय नहीं बल्कि आपके पहले साथी की भूमिका में है। विदेश में काम करने वाले साथियों के लिए, उनके हितों की सुरक्षा के लिए भी सरकार लगातार काम कर रही है। मदद, ई माइग्रेट, विदेश जाने से पहले प्री डिपार्चर ट्रेनिंग, प्रवासी भारतीयों की बीमा योजना में सुधार, सभी पीआईओ कार्ड को ओसीआई कार्ड की सुविधा, ऐसे तमाम कार्य किए गए हैं जिन्होंने प्रवासी भारतीयों को विदेश जाने से पहले और बाद में काफी मदद की है। हमारी सरकार ने इंडियन कम्युनिटी वेलफेयर फंड को भी मजबूत किया है। विदेश में कई नए शहरों में प्रवासी भारतीय सहायता केंद्र भी खोले गए हैं। भाइयों और बहनों, आज इस मंच से जो संदेश निकला है उसकी छाप 21वीं सदी में नई परिभाषाओं को जन्म देगी, नई संभावनाओं को जन्म देगी। हमारे पास समान लोकतांत्रिक मूल्यों की शक्ति है। दोनों देशों में नवनिर्माण के समान संकल्प है और दोनों का साथ हमें एक उज्जवल भविष्य की ओर जरूर ले जाएगा। मिस्टर प्रेसिडेंट, मैं चाहूंगा कि आप सब परिवार भारत आए, हम अपना और आप हमें अपना स्वागत करने का अवसर दें। हम दोनों की ये दोस्ती भारत अमेरिका के शेयर्ड ड्रीम्स और वाइब्रेंट फ्यूचर्स को नई ऊंचाई देगी। मैं राष्ट्रपति ट्रंप का अमेरिका की राजनीतिक, सामाजिक और बिजनेस से जुड़े तमाम लीडर्स को यहां आने के लिए फिर से एक बार हृदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। टेक्सास की गवर्नमेंट, यहां के प्रशासन को भी बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। थैंक यू ह्यूस्टन, थैंक यू अमेरिका, मे गॉड ब्लेस यू ऑल। थैंक यू।